बार बार सर्दी होना, छींके आना, पुरानी सर्दी की होम्योपैथिक मेडिसिन बताने जा रहा हूं दोस्तों टॉन्सिल बढ़ जाते हैं, टॉन्सिल में दर्द होता है, खांसी होती है, साथ में बलगम होता है, यहाँ तक कि दमा रोग जिसमें सांस लेने में परेशानी होती है और उठकर बैठना पड़ता है। तो ऐसी पुरानी सर्दी होने की कंडीशन में होम्योपैथी में आर्सेनिक आयोडेटम इस दवा का इस्तेमाल करते हैं। 30 पावर में इस्तेमाल करना लाभदायी है दोस्तों। किसी कुशल चिकित्सक के परामर्श से आप ये ले सकते हैं और ऐसी ही जानकारी से जुड़े रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।